हेलो दोस्तों, आपके पास इन्फिनिक्स स्मार्ट 10 फ़ोन है। उसमें आप रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, तो इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेना है। मोबाइल सेटिंग ओपन कर लेने के बाद फिर नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी साउंड एंड वाइब्रेशन की। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक कर देते फिर आपको क्या करना है, नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे, यहाँ लिखा होगा रिंगटोन। ठीक है, आप एक कई नंबर में सिम डाल रहे हैं, एक नंबर या दो में डालें, उस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देते हैं, क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे रिंगटोन आ जाएंगी। इनमें से जो रिंगटोन आपको अच्छी लगे तो क्या करना होगा, आपको उस पर क्लिक करना है इस प्रकार से। जैसे क्लिक कर देंगे आपके में रिंगटोन लग जाएगी। ठीक है, इस प्रकार आपके में रिंगटोन लग जाएगी। जो मन चाहे वो रिंगटोन लगा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। यदि हमारे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।